फ्रेंड्स, देखिए मेरा गार्डन कितना सुंदर गार्डन है। इसमें गुड़हल लगा रखी है, इसमें मैं सरसों की खली की खाद डालती हूँ। कितने अच्छे फ्लावर आ रखे हैं। देखिए इसमें मधुकामनी भी लगा रखी है। सारे पौधे मैंने लगा रखे। कितना अच्छा हरा भरा गार्डन हो रखा है। आम है, ये बहुत सारे पौधे मैंने लगा रखे हैं हरे भरे।